ये पकौड़ा आप एक बार बनाकर खाओगे ना तो आपको बार बार खाने को मन करेगा। और कुछ नहीं चाहिए उसके लिए, पुंई शाक लेना है, पुंई शाक का पत्ता धोकर रखना है। उसके बाद एक कटोरी में 2 चम्मच बेसन, अजवाइन और चिली फ्लेक्स, होममेड गरम मसाला, सॉल्ट, टर्मरिक पाउडर और पानी देकर मिक्स करना है और इसमें थोड़ा सा ऑयल देना है और उसको मिक्स करके एक कढ़ाई में तेल गरम करके उसको फ्राई करना है। ये पकौड़ा तो मुझे बहुत पसंद है और मैं बहुत बार बनाकर खा चुकी हूँ। तो इस बार आप लोग भी ट्राई कीजिए और कमेंट पे बोलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।